2 दिन की बारिश ने एकदम यार भयंकर वाला आतंक मचा दिया, वो भी मेरे घर में ऊपर नीचे सब जगह और हमारी सिटी में भी। आज हमारे दोनों भाई बहन का यार डिमांड था कि भैया चलो पार्क चलते हैं, तो मैंने भी कहा चलो, क्योंकि यार मौसम बहुत बढ़िया था। वैसे बारिश अभी भी कंटिन्यूसली चली रही थी, बट ये दोनों छुच्छुनरों को पार्क घूमना था, तो मैंने कहा चलो यार क्या ही कर सकते हैं। लेकिन यार बारिश अभी चली रही थी, मेरे चश्मे में पूरा इतना पानी पड़ गया था कि मुझे साफ दिख ही नहीं रहा था। खैर थोड़ी बहुत बाद हम पहुंच जाते हैं पार्क में, लेकिन यार पार्क में आने के बाद यहाँ भी पानी भरा हुआ था। और यार हमारा जो यहाँ पर नदी था यार, उसमें ऐसा लग रहा था कि जैसे अभी थोड़ी देर पहले बाढ़ आई हो। यहीं पे मुझे ये कछुआ दिख जाता है जिसे मैं परेशान करने लगता हूँ। फिर पार्क में आके हम सभी पानी में अच्छे से मस्ती करते हैं।